अरे 2019 में हम लोग यहाँ पे किए थे। घूरती है भाई, अजीब टाइप से घूरती है। हाँ, राइडर प्रोवाइडर। मेहनत चालू हो चुका है, ये देखो लकड़ी ढो रहा है लड़का। सो गुड मॉर्निंग, हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। अभी सुबह नहीं, हाँ 12 बजने वाला है अभी। और मैं बैठ के जो 6 बजे, आज जो 6 बजे व्लॉग आने वाला है, मतलब आप लोग वो व्लॉग देख चुके हैं, वो जो ड्रोन वाला व्लॉग है, वो जो व्लॉग आने वाला है वो मैं अभी बैठ के एडिट कर रहा था। यूजुअली मैं क्या करता हूँ, हमेशा रात में एडिट कर लेता हूँ वीडियोस, कि अगले दिन शाम को 6 बजे वीडियो आ जाए। ये वाली वीडियो को मुझे डिले क्यों हुआ, क्योंकि भाई अभी क्या होता है कि मैं फ़ोन से व्लॉग करता हूँ, फ़ोन में एडिट करता हूँ, फ़ोन से अपलोड कर देता हूँ, तो बहुत टाइम बचता है, बहुत जल्दी हो जाता है। इस वाले में क्या हुआ, फ़ोन का भी फुटेज था, ड्रोन का भी फुटेज था, उसको प्रॉपर सिनेमैटिक एडिट करके डालना था। अब ड्रोन वाले फुटेज को आईफोन में डालने में झंझट, आईफोन वाले फुटेज को विंडोज़ लैपटॉप में डाल के एडिट करने में झंझट, काफ़ी दिक्कत था। तो कैसे कैसे करके मैंने पहले ड्रोन फुटेज को अलग एडिट किया लैपटॉप में, फिर आईफोन वाले फुटेज को आईफोन में एडिट करके रेंडर करके, फिर आईफोन वाले फुटेज को किसी तरह ड्राइव में डाल के फिर मैंने उसे लैपटॉप में डाला, फिर सबको काट पीट के मर्ज करके सब करके तब जाके व्लॉग बनाया। भाई काफ़ी मेहनत लगा है। ये देखो, ये एडिटिंग अभी चल ही रहा है, बीच बीच में देखो ये आईफोन वाला फुटेज है जो कि एक बार में मैंने मर्ज किया था, फिर बीच बीच में ये ड्रोन वाला फुटेज जो मैंने यहाँ एडिट किया है। तो अभी थोड़ा बहुत काम बच रहा है, थोड़ा बहुत म्यूज़िक एडिटिंग और थोड़ा बहुत यहाँ पे व्लॉग जो स्टार्टिंग में लिखा था वो हो रहा है, वो होता है, रेंडर होता है, उसके बाद तुरंत इसको अपलोड करेंगे। तो दिस इज़ द नेक्स्ट डे, मतलब अभी आपने देखा होगा मैं एडिट कर रहा था वो व्लॉग, और अभी अचानक से मैं छत पे हूँ। तो ये जो अभी देख रहे हो आप, ये नेक्स्ट डे है, बिकॉज कल मैं कहीं घर से निकला नहीं, कल मैं पढ़ रहा था, पढ़ना भी ज़रूरी है भाई, एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, तो कल कुछ व्लॉग नहीं हो पाया। आज प्लान्स हैं, अभी फ़िलहाल तो मैं थोड़ा वर्कआउट करूँगा, उसके बाद कुछ प्लान्स हैं जो कि एग्जीक्यूट होंगे। हम लोग थोड़ा सा प्लान कर रहे हैं अलग तरीक़ा से न्यू ईयर मनाने का, तो थोड़ी देर में हम लोग को पता चल जाएगा। भाई इतने टाइम में मैंने इतना तो गेन कर लिया वेट कि कोई मुझे पतला हड्डी तो नहीं बोल सकता है भाई। वो चीज़ है, मेरा यही गोल था कि मैं थोड़ा इतना बना लूँ कि भाई कपड़े अच्छे लगे मेरे ऊपर, मुझे कोई 6 पैक एब्स ये सब नहीं चाहिए था। तो ये मेरा गोल था और ये मैंने अचीव कर लिया भाई। लेकिन बहुत से लोग आपको मिलेंगे ऐसे जो आपको डिमोटिवेट करेंगे। मैं कहाँ से कहाँ लेके आया हूँ अपनी बॉडी को वो मैं जानता हूँ, बट कुछ लोग हैं भाई, ऑलरेडी ऑब्वियस सा बात है, कुछ लोग होंगे जो आपसे ज़्यादा लिफ्ट कर सकेंगे, जिनका साइज़ आपसे ज़्यादा होगा, तो वो आपको मॉक करेंगे कि तुम कितना उठा पाते हो, मैं तो इतना उठा पाता हूँ। भाई सामने वाले को देख के कभी ये मत सोचना कि उसने मुझे ये बोल दिया। भाई मैं अपने आप को देखता हूँ, मुझे लोग बोलते हैं कि आपका तो बाइसेप्स कम है, ये है वो है। भाई मुझे पता है कि मैं कहाँ से कहाँ आया हूँ। इससे पहले मेरे बाइसेप्स कितने थे और अभी कितने मुझे पता है, तो मैं खुश हूँ कि मैंने काफ़ी अच्छा गेन किया है। और यही चीज़ आप लोग भी अप्लाई करो। अगर आप आज 1 पे हो तो कोशिश करो कि कल आप 2 पे पहुँचो, अगर आप 2 पे तो कोशिश करो कि आप 3 पे पहुँचो। ये मत सोचो कि मैं 2 पे हूँ, अगला 6 पे है तो मैं एक ही बार में 7 पे पहुँच जाऊँगा। दूसरे को से कॉम्पीट मत करो, अपने आप को अपना कॉम्पिटिशन मानो और आगे बढ़ते जाओ, अपने आप में बेटर होते जाओ। संदीप महेश्वरी लाइट। बाकी जो मेरे दोस्त यार मुझे पहले से जानते हो, उनको पता है कि भाई मैंने कितना पुट ऑन किया है और कितने कंसिस्टेंटली मैंने जिम किया है। हम कैसे कर रहा है देखो, खाना खाने के लिए। चलो घर, चलो अरे चलो। तो घर से निकल गए, अभी जा रहे हैं ऋषभ के घर, उसको उठाएंगे। और हम लोग आज प्लान है बॉनफायर करने का, और प्लान था कि हम लोग चिकन खुद से बनाएंगे, लेकिन ऋषभ बुढ़िया बोल रहा है कि क्या खुद से बनाओगे, खरीद लेते हैं चिकन, दे के बनवा लेते हैं। तो फिर मैंने बोला कि जब वही करना है भाई तो फिर कहीं से बना बनाया ही ले लो, खरीद के फिर दे के फिर उसमें क्या फालतू टाइम वेस्ट करना। तो अभी जा रहे हैं उसके पास, थोड़ा उसको गाली वाली देंगे 2-4 और उसको उठा के ले जाएंगे, और बाकी सिस्टम सेट करते हैं, बाकी उपाय। क्योंकि न्यू ईयर पार्टीज़ वगैरह में मेरे को मज़ा नहीं आता है भाई जाने में, क्लब पब ये वो, तो मेरे को ऐसी ही चीज़ों में मज़ा आता है। बॉनफायर कर लो भाई, कहीं नदी पहाड़ घूम लो, मेरे को इसी में मज़ा आता है। तो चलो जल्दी से भी पहुँचते हैं उसके पास। ये ऑटो वाला पास दे नहीं रहा, हट जा बे। ऋषभ के घर के बाहर है अभी, और इसके जस्ट मतलब इसकी बहन डेंटिस्ट है, तो क्लिनिक इसका यहीं पे सामने में। इसके घर जब आते हैं जो नर्स है ना, वो इतना अजीब टाइप से घूरती है ना भाई, अभी तक मैं 4 बार उठ के देख चुकी है। इतना भी स्मार्ट नहीं है भाई हम।
या फिर हैं? कर लिए मेकअप? हाँ बहुत ज्यादा मेकअप। आधा घंटा वेट करवाया लगभग। अबे बेशरम, एक तो- कॉल देख। सुन, एक तो अपनी नर्स को समझा दे। क्या घूरती है भाई, अजीब टाइप से घूरती है। तुम यहाँ गेट के सामने गाड़ी खड़ा करे। फिर भी क्या करना है बोलो, किधर चलना है? चलो पहले वहाँ खाना ले देख ले। दला दली। हाँ चलो। तो जहाँ से चिकन लेने का प्लान था अपना, वो अभी खुला ही नहीं है। और आने वाला था बहुत दोस्त लोग, लेकिन सब धोखेबाज निकला। कोई फोन नहीं उठा रहा है ऋषभ का। ऋषभ का कोई वैल्यू नहीं है। तो अब हम लोग को लग रहा है कि हम लोग 2 ही जन बचेंगे। तो अब हम लोग सोच रहे हैं कि जोमेटो कर लिया जाएगा। अभी जाके पहले आग का प्रबंध करते हैं, आग वाग लगाते हैं, सेटअप करते हैं, उसके बाद आराम से बैठेंगे। मेहनत चालू हो चुका है। ये देखो लकड़ी ढो रहा है लड़का। अभी यहाँ से ईंटा उठाएंगे कुछ वहाँ पे हम लोग लगा रहे हैं। चलो यार पहले रख देते हैं इसको। तो मैं सोच रहा हूँ ये 4 ईंटा ही छोड़ देते हैं, ज़्यादा ईंटा लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आग तो जल ही जाएगा। लकड़ी है। एक काम करते हैं, बीच में यहाँ पे हल्का सा गड्ढा कर देते हैं तो आराम हो जाएगा। मेन बस शुरू में जो आग नहीं पकड़ता है ना, उसको पकड़ाने के लिए हल्का सा बस इंसुलेशन चाहिए उसको, बाकी मैनेज है। बस एक लकड़ी उठाते एक मोटा सा, उसी से कोड़ देंगे उसको। तो हाथ में गड़ेगा। हाँ ये ठीक है, इसको कोड़ दिया जाए। हो गया ये सेट। यहाँ पे अब जलेगा अपना आग। थोड़ा सा काम किया हम लोग को, वापस गर्मी लगने लग गया यार। स्वेटर खोलना पड़ेगा क्या? सुना, कुर्सी ले आ कुर्सी, क्योंकि कुर्सी को भी थोड़ा सेट करना पड़ेगा। नहीं हाँ इसीलिए तो ले आ। और क्या, बस एक डीजल ही ना चाहिए। हाँ डीजल थोड़ा सा एकदम इत्तू सा। केरोसिन तेल भी चलेगा, कुछ भी चलेगा। हाँ हो गया। नहीं सुन ना, तो अब इतना तो इससे जल जाएगा भाई, इससे जल जाएगा, आराम से जल जाएगा। हाँ उसका भी जरूरत नहीं पड़ेगा। हाँ तो क्या, ये तो परफेक्ट चीज़ है, इससे आराम से जलेगा। हाँ डन है। क्या अभी जला दे क्या? नहीं थोड़ा सा रुक जाता। थोड़ा रुक जाते हैं। कुर्सी लाओ ना पहले, तुम कुर्सी लाओ। कुर्सी ले आते हैं, सेट कर लेते हैं। हाँ कुर्सी सेटअप करते हैं। और सुनो, छोटा सा स्टूल होगा अगर तो वो भी ले आओ। स्टूल का क्या करेंगे? रखेंगे उस पर खाने का आइटम। ठीक। एक स्टूल खाली छोटा सा, जैसे मंगाएंगे हम लोग ऑनलाइन तो मतलब सब तो अपना अपना निकाल लेगा प्लेट में, लेकिन एक जगह चाहिए ना उसको रखने के लिए। तो बस स्टूल और कुर्सी लाना है। बाय द वे 2019 में हम लोग यहाँ पे किए थे, बिल्कुल यहीं पे। नहीं भाई उधर नहीं था, एकदम यहाँ पे किए थे। इसी पहाड़ पे लेटे हुए थे हम लोग, यहाँ ही पे आग था। अच्छा हाँ। हाँ उधर तो उस टाइम पूरा झाड़ हुआ था। इसी पहाड़ पे तो रात तक हम लोग लेटे हुए थे यहाँ पे। हाँ यहाँ पे हम लोग 2019 में किए थे बॉन फायर, ऐसे न्यू ईयर के टाइम पे ही किए थे। एग्जैक्ट इसी दिन 27 को किए थे हम लोग। मेरे पास फुटेज है। आज ही किए थे? 27 नहीं आज 26। नहीं मेरे को लग रहा नवंबर में किए थे। नहीं दिसंबर 27 अच्छा। दिसंबर। चलो बढ़िया है। यहीं पे बैठे हुए थे भाई। अब एक और चीज़ बताएं, यही सेम पहने हुए थे उस टाइम। मेरे पास फुटेज हो। मेरे पास है भाई, मेरे पास तेरा फोटो है ऐसे चिकन बनाते हुए। तेरा भी हो गया ठीक है। अभी तो नहीं ना जलाना है तुरंत, थोड़ा रुक जाते हैं। एक काम करो, आसपास के एरिया थोड़ा साफ कर दो, कुर्सी डाल दे दिया जाए। कहाँ कुर्सी कहाँ रखोगे? एक तो इधर आ जाएगा, 2 इधर रखना पड़ेगा। 1 2 3 4। कहाँ इधर 2? एक यहाँ। अच्छा चलो पहले लकड़ी हटाना होगा। पहले ही बोल रहे थे यार लकड़ी मत रख। एक्सपीरियंस नहीं है ना बॉनफायर। लास्ट बार याद है हम लोग आग जलाने में कितना फटा? हाँ भाई लास्ट टाइम हम लोग जब किए थे उस टाइम इतना सूखा लकड़ी का, सूखा ये सब चीज़ का उपाय नहीं था अपने पास। अभी तो ऐसा है कि माचिस फेंक दो अपने आप आग पकड़ ले पूरा। भाई उस टाइम छोटू भैया को बुलवा के हाँ आग लगाना पड़ा था। चलो लग ही नहीं रहा था। एक काम करते हैं ना, जैकेट वैकेट रख देते हैं गाड़ी में, फालतू में इधर गंदा होगा। अपना बॉन फायर है उधर उस कोना में, और अपना गाड़ी खड़ा है उधर यहाँ पे। नॉइस। हाँ राइडर प्रोवाइडर गो वाइडर रॉयल एनफील्ड से घूम रहा है भाई। क्या हाल चाल है बता? नाइस।
बढ़िया इधर बढ़िया है, बस ऑर्डर दिया हुआ है। बात बताया था इधर ऑर्डर दिए हुए हैं भाई। भाई। आग तो अपना मस्त जल गया है, लेकिन दिक्कत क्या है कि अब हल्का हल्का बूंदा बूंदी हो रहा है और काला बादल है। देखो बहुत दुख है भाई जीवन में, कैसे होगा। ये देखो भाई अपना आग इधर जल रहा है, यहाँ पे फ़ोन लगा के रखा है सैमसंग लवर। सैमसंग का फ़ोन का कैमरा चेक कर रहा है। बॉन फायर अपना कंप्लीट और हम लोग रैप अप कर दिए हैं सारा चीज़। अब वापस जा रहे हैं घर की ओर। देखो भाई क्या मस्त जंगल झाड़ में कुर्सी लाद के चल रहा है बेचारा। तो व्लॉग को यहाँ पे एंड करते हैं। लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय।